सो हेलो गाइस, जय श्री राम सभी को। भाई सुबह के बज रहे हैं भाई 8:30 और नाइट ड्यूटी थी भाई, गाड़ी लेके गए थे, ड्यूटी से जा रहे हैं भाई घर। आज शिवरात्रि, हैप्पी शिवरात्रि भाई सभी को। हर हर महादेव। तो भाई जाएंगे अब घर, घर से होंगे पहले रेडी, उसके बाद जाएंगे मंदिर को। देखते हैं भाई कौन कौन जाएगा मंदिर आज साथ में। बाइक में जाएंगे, गाड़ी में जाएंगे, लगता है आगे पता ब्लॉग में। तब तक के लिए ब्लॉग को करते हैं पाउज। पहले तेल डलवाना भाई, गाड़ी में तेल कम हो गया है, तेल डलवाते हैं। भाई सुबह के 8:30, भीड़ चेक करो भाई मंदिर में। बोलना चाहोगे आप? जय हो। ये छपरी वाले में छपरी पहुंच गए भाई। करेंगे भाई दर्शन, वीडियो बनाया तो थी वही दाली। ओके और क्या बनाए ये भाई? मुंह अगर करना फिर एक भाई पड़ेगा ये। कैसा लग रहा है भाई? आप पहुंच गए अब यहाँ पे। आप क्या बोलना चाहेंगे भाई? जय श्री राम। जय श्री राम, हर हर महादेव। चलो बढ़िया। सुन अगे करी। हाँ तू छड़ना क्यों छड़ी हूँ इसको? इसरे करे भूल गिरा। रिटायरमेंट की तैयार आओ जा, इसने जा ये तो तू चेन्ना करा लिया सेट। किताबा करने लेने चल रहा हुए पढ़ने वाले बंदे यहाँ है नहीं है। पढ़ने वाले भाई पढ़ा के चल जा तो मेरी। ठीक है मैं करे था। मैं नहीं यार उन का आया और रंजूर स्कूटी ले ले, डबल स्टैंड लगा भाई। करी था हूँ था इस चढ़ी याद आई मिन जो कसौनी नहीं होनी इससे ज्यादा है ना। सही कसने रहा है जरा कुछ सारा ढीली हुई गिरी बड़ी भारी। इसको लोग कितने की लगी? गुट्ठा है फ्रैक्चर बस। बाकी ठीक है। हाँ जी बची है ये। हाँ हाँ तेरे पे कितने का? ओ कितना दो आया बेटी? 20,000। बोल नहीं नहीं खोल ली रही, मतलब साफ करने जो ही बाइक कते नहीं कट रही पईया स्प्रॉकेटा ते तुम्हारी ने। हाँ टाइट हुई हो जी, डेट देख लो। राइडर भी आई है। हेलमेट लाइन जा रहे हुए वो पंपा बड़ी गेला। हाँ लो ठंडा ओ बस हम बताओ लगे क्या करना तो थोड़ा एनर्जी लगा लियो तो ठीक करो। आंटी हम दे दे पानी ठंडा आया अंदर थोड़ी देर दूजी हाथ भी करते हो। ये आदि ठंडा पंपा दे आज नाइट अच्छा नाइट लगनी 8 पे 8 से 8
सॉकर च कोई जणो पर तेरा पुराना ही है हुण क्योंकि ना पहले वो मखा गया जो बहुत बढ़िया और कर बस बस ठीक है ਹੁਣ ਡਿਊਟੀ ਜਰਾ नहीं वो इत्थे है ਇਹ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਲਈ ਹੁਣੀ ਨਾ ਹੋਈ ਹੈ हाँ जी ਕਿਨੇ रावले ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ 300 गया छड़ने सस्ती हुई हुण कितने आई 172 हाँ तो भर करा उसके बाद हाँ 30 का जो तेरा जीएसटी बढ़िया था हाँ हम बोल रहा हूँ मेरी भाई 235 गई थे मेरे ख्याल हाँ 35 या 37 रुपये मेरे तो वो जो है 2.5 लाख से ऊपर थी हाँ वो जीएसटी कम हुआ तब जाके मेरे को 237 की बढ़ी हो नहीं तो मेरी होली तेरी मैं 190 रही है ध्यान ढाई बुझी रही हाँ पहले हाँ पर जीएसटी जो डाउन होया था इस वजह से मुझे बढ़ गई है बड़े बड़े फर्क पड़ रहा 20,000 फर्क पड़ रहा हाँ। उनका लो बेचनी होता है पंगा नहीं उनसे कितने ले लिया हमारे मुकेश मुकेश हुआ पर यार इंजन वो है ना डबल ट्रिपल स्पार्क प्लग वाला कने इसरिया ही किया चीज तो इसरिया राउलरिया नहीं एक स्पार्क प्लग आवाज भी अलग जी यार और जी आवाज ही ना रही दो तो मेरी है तो इसरिया ही किया और जी आवाज ही कुछ देखा ही है ठस जी आवाज ही आवना तो देखा तेरे वाली भी चेंज हुई है ना क्या अपडेट कराई हाँ चेक लाइट आ रही बार बार मिसिंग मार रही मिसिंग पहले मार रही हूँ नहीं मार रही हूँ तो स्मूथ हुई कराई नहीं आया मैं देख रहा हूँ वीडियो देख रहा हूँ मैं देखा अरे एक वीडियो देखा मैं देखा एड्डा टायर अगला और मुहा वो 120 नंबर है नहीं वे 90-100 है 120 नंबर है 90-110 दूजी दूजी नंबर एड़े नंबर वाले टायर भी हुए हैं हैं एड़े एड़े नंबर वाले टायर भी ये देखिया वो 90-110 स्कूटी रेडी हुए हैं पहली बार देखिया मैं टायर 14 भी आई 25 ओ 25 राहुल की टिकट खाओगे सारे खाओगे खेड़े खाओ आओ कुलवाना तक गेरा कुलवाना गेरा कुलवाना ठीक है चेन तो हो जानी ते दूंगा तो भीतर रही दौड़ दौड़ में होता है वो ना लेकर सही रहने आया इसके तो लेके आओ उसको कमानी इसलिए वो इतने ही है ना लीवर गार्ड थोड़ी देर इसलिए मॉडिफाई करानी पीपीएफ कराई है लेने अच्छा कितनी कराएंगे भरमाने इस बंदे ले 3,000 बढ़िया रहा पूरी बाइक आई ना रहा मैं जाऊंगा कभी तो पूछा कोई नहीं चल सुन अवे साड़ी छपरी रुपया अरे क्या है अक्षित लगी रहा ना अपने गड्डी लेने सुनो अक्षित हेलो नहीं भाई ये नहीं लेके जाते हैं तो भाई हम रुके हैं सौर मोड में ये लाइट वाला कोई माँ कसम दिया है ना ये अक्षित भाई की नेक्स्ट सोनी अक्षित भाई क्या बोलना चाहोगे भाई क्या बोल दूंगा बोलो भाई कुछ नहीं बोल ब्लॉग में हेलो बोल दो हेलो गाइस गाड़ी बंद कर दूं कर दे बंद कर तो भाई वो अरे गाना बंद कर कॉपीराइट आई है ना तो हम जा रहे हैं भाई अब घर बाइक लेके जाएंगे अब ड्यूटी क्या टाइम हुआ हुए टाइम हो गया 6:54 सुबह घर पहुंच गए हैं और बाइक कर दिया स्टार्ट चलेंगे भाई अब नाइट ड्यूटी को बहुत हो गया आज का फन भाई
सोए नहीं आज पूरा दिन पर, उधर जाके ड्यूटी भी करनी है। चलते हैं, ग्लव्स पहनो ज़रा। अरे क्या हो रहा है ये भाई, लग जा। चलो गाइस, अरे यार बाइक नहीं की कनेक्ट, तो आगे करता हूँ। तो भाई कर दी बाइक कनेक्ट फ़ोन से। चलते हैं भाई ड्यूटी को। स्लोली नहीं पर भाई जल्दी जाना पड़ेगा, लेट हो गए हैं। कार हो गई तेरी भाई, 8 बजे पहुँचने वाली है। तो गाइस बगेड़ पहुँच गए हैं भाई। एंटर हो गया 4 लाइन से। तो भाई पहुंच गए भाई हम, 8 बजे से पहले पहुंच गए भाई। और भाई मैंने वो इंस्टाग्राम से वो एक्सीडेंट वाली वीडियो काट दी, क्योंकि मेरे को फ़ोन आया था ASI सर का, जिन्होंने हमारा काउंटर कराया था। उनको फ़ोन आया था कि उन्होंने रिक्वेस्ट की कि वीडियो काट दो, उनका जॉब का कुछ ज़रूरत है। अगर ऐसा देख लिया कि तुम्हें हमारे डिपार्टमेंट से कोई जॉब चली जाएगी मेरी, बोला तो उन्होंने ठीक था सब कुछ उधर, लेकिन उन्होंने कहा कि पुलिस का काम ऐसा बोलना नहीं है, सीधा FIR ही करना है पुलिस का काम। तो इसलिए मेरे को वीडियोस काटनी पड़ी। सर ने रिक्वेस्ट की इसलिए मैंने काट दी। कि सर की जॉब का सीन था, व्यूज़ का तो कोई सीन नहीं, व्यूज़ तो कुछ आ जाएंगे। और यूट्यूब पे भी अब वो वीडियो नहीं मिलेगी, क्योंकि मैंने वो प्राइवेट कर दिया वीडियो। और वीडियोस में ले लेंगे व्यू यार। सर ने वीडियो मैंने काट दी थी। पहले सर बोले वीडियो बनाई कैसे, मैंने बोला सर हेलमेट पे कैमरा था। सर बोलो हेलमेट के पे कहाँ पर था कैमरा, मेरे को दिखा ही नहीं। फिर बोलो मेरे को दिखाना कैसा कैमरा है, बुला रहे थे मेरे को। फिर जाते जाते बगेड़ वाले पुलिस स्टेशन में बोल रहे थे मेरे को दिखा देना कैसा कैमरा है, हमने देखा नहीं आज तक कैमरा। मैं कोई नहीं सर मैं दिखा दूँगा। वो पहुँच गए भाई जरा ड्यूटी पे। अब तो सुबह की बजे नहीं है। चलो लगाते हैं बाइक पर, चलते हैं अंदर। भाई जी कैसे हो भाई? हाँ जी भाई आ गए, चल पड़े यार, ठीक है तो ओके। हैप्पी शिवरात्रि। सो भाई ड्यूटी पे पहुंच गए।
फैन आ गया भाई। देखते हैं भाई कौन है आज ड्यूटी पे अपने साथ। ये चली हुई एडिटिंग वीडियो हो रही है अभी, लैपटॉप में मैकबुक में आ रही है अभी वीडियो। और ये चला हुआ इधर मैच। वाह अरे भाई हो जाओ फोकस। क्या लग रहा है भाई कौन जीतेगा आपको? नबू भाई कौन जीतेगा? विनोद भाई 180 मान के तो इंडिया जीत जाएगी। इंडिया उड़ी रहे हैं। कितने पर उड़ी रहे? रुको अभी तक है। अरे इतना हुआ अभी, मेरा भी इशारा करने को है। अभी इतना सा हुआ। टाइम हो रहा है भाई 9:48 और ये चला है मैच। क्या नाम है इस बंदे का? सदाब खान की खचैक हो गई। क्या बोलना चाहोगे भाई आप? लेकिन अपने करियर में अभी थोड़ी सी बॉलिंग की और पहली बॉल पे इंडिया जीत गई। अब इंडिया जीत जाएगी, जीतने वाली है। जीत गई अब बोलो भाई कितने स्टार्टिंग में जब 3 विकेट गए ना एक साथ ही तो उस टाइम जीत गई थी इंडिया। तो नहीं यार ले बताओ ना, जूस पिला दो इस बात पे। अरे खोल के दो भाई, क्या कर रहे हो? थम्स अप। थम्स अप नहीं है, पेप्सी है भाई, दो पी लूँ मैं। दे दो भाई। ले भाई आ गया अगला बंदा। क्या बोलना चाहोगे मदन भाई आप? इंडिया जीत गई। ए मदन भाई इंडिया जीत गई, क्या बोलना चाहोगे आप? प्रिडिक्शन मेरे पास कोई वर्ड ही नहीं है। प्रिडिक्शन पहले कर दी थी आपने। भाई करते हैं आज के ब्लॉग को एंड इंडिया के जीतने के साथ। ब्लॉग अभी भाई एडिटिंग पे ही चला है, कर रहा हूँ भाई एडिट, डालता हूँ इसको। अब क्या टाइम हो गया? 10 बज गए, 11-12 बजे आया भाई। अब एक्सपोर्ट होने में टाइम लगेगा। संडे है 15 फरवरी। ब्लॉग को करते हैं एंड, तब तक के लिए सबको बाय बाय, जय श्री राम।